हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ डॉक्टर आरती मिश्रा। आज हम बात करेंगे जस्टिशिया क्यू के बारे में। ये हमारे होम्योपैथिक की एक बहुत पावरफुल दवा है। अगर आप होम्योपैथिक लवर हैं तो आप ये ज़रूर जानते होंगे कि ये दवा का यूज़ किस लिए किया जाता है, क्योंकि इस दवा का बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं और इसका बहुत अच्छे रिजल्ट भी देखे गए हैं। जस्टिशिया का यूज़ हम खासकर सर्दी ज़ुकाम या खांसी के लिए करते हैं। खांसी की तो ये बहुत असरदार दवा है और अगर आपको शुरुआत में ही इस दवा का यूज़ कर लेते हैं तो आपके खांसी की प्रॉब्लम या सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम 1 से 2 दिन में ही ठीक हो जाती है। लेकिन अगर कंडीशन ज़्यादा ख़राब हो जाती है तो आपको 3 से 4 दिन या 5 दिन लग सकते हैं। इसलिए आप इस दवा को शुरुआत में ही ले लीजिए। इस दवा का यूज़ खासकर हम उन पेशेंट के लिए करते हैं जिन्हें सर्दी जुकाम के साथ साथ कफ की प्रॉब्लम बनी रहती है। सूखी खांसी बहुत ज़्यादा आती है लेकिन उनके चेस्ट में बहुत ज़्यादा कंजेशंस रहता है। मीन्स आपको ऐसा फील होता है कि चेस्ट में, छाती में बलगम फंसा हुआ है और वो बलगम बाहर नहीं निकल रहा है, लेकिन खांसी सूखी आती है। तो इस कंडीशन के लिए भी जस्टिशिया बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इसके अलावा खास उन पेशेंट के लिए भी इफ़ेक्टिव है जिनको गला बहुत सूखा सूखा सा रहता है। अगर वो कुछ खाते हैं या पीते हैं तो गले में बहुत तेज़ दर्द होता है। सर्दी जुकाम के कारण आपने ये देखा होगा कि सर दर्द सबसे पहले पकड़ता है, तो सर दर्द की भी प्रॉब्लम बनी रहती है तो भी जस्टिशिया बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव मानी जाती है। इसके अलावा जस्टिशिया जो श्वास प्रणाली से होने वाले विकार होते हैं उनको दूर करने में मदद करती है। जैसे अगर आपकी सांस फूलने की प्रॉब्लम है, आप थोड़ा सा भी काम करते हैं तो आपकी सांस फूलने लगती है, सर्दी जुकाम के कारण आपकी सांस बहुत ज़्यादा फूलने लगती है। आप अगर एक बंद कमरे में बैठते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा बेचैनी, रेस्टलेस फील होता है, आपकी सांस बहुत तेज फूल जाती है, सांस लेने में दिक्कत हो जाती है अगर आप बंद कमरे में रहते हैं और आपको बहुत ज़्यादा बेचैनी फील होती है तो आप इस दवा का यूज़ कर सकते हैं। जस्टिशिया न केवल सूखी खांसी बल्कि छींक अगर आपको बहुत आ रही है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा असरदार दवा है। अगर आप एक बंद या गर्म कमरे में जाते हैं और आपको छींक आना स्टार्ट हो जाती है, बेचैनी स्टार्ट हो जाती है तो आप इस दवा को ले सकते हैं। या आप बंद कमरे में सांस लेने में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो भी आप इस दवा को ले सकते हैं। ये दवा बहुत असरदार है और बहुत से पेशेंट में प्रूव भी हुई है, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट भी देखे गए। आजकल आप देख ही रहे होंगे जैसा वेदर चल रहा है शरद गर्म का, इसमें सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है और खासकर अभी के टाइम में सूखी खांसी की प्रॉब्लम हो रही है और बलगम चेस्ट में जमा हुआ है, मीन्स बलगम बाहर नहीं आ रहा है। तो यदि आपको भी इस तरह के लक्षण हैं, आपको सूखी खांसी आ रही है, बहुत ज़्यादा बेचैनी हो रही है, बंद कमरे या गर्म कमरे में आपकी सांस भी बहुत ज़्यादा फूल रही है, आप थोड़ा सा भी काम कर रहे हैं सांस फूल रही है, आपका बलगम बाहर नहीं निकल रहा है, तो आप इस दवा को ले सकते हैं। सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम और खांसी की प्रॉब्लम की एक बहुत असरदार दवा है। तो आपको इस दवा को कैसे लेने हैं, आप दिन में 3 बार आधे कप नॉर्मल वाटर में 10 to 12 ड्रॉप ऐड करके ले लीजिए। आप इसका रिजल्ट खुद देख सकेंगे। आपकी सर्दी खांसी और जो जुकाम की प्रॉब्लम है, बलगम बाहर ना निकलने की प्रॉब्लम है, वो कुछ दिनों में ही ठीक हो जाएगी। और अगर आप शुरुआत में ही ले लेते हैं तो केवल 1 से 2 दिन में ही आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जस्टिशिया का क्यू जो है ये ज़्यादा महंगा भी नहीं है। SBL कंपनी का 105 रुपये का आपको मिल जाता है। आप इस दवा को ले लीजिए। आप इस दवा को बच्चों को भी दे सकते हैं। बच्चों को आप केवल हाफ डोज दीजिए, मतलब कि 3 से 4 बूंदे आधे कप नॉर्मल वाटर में ऐड करके दीजिए अगर उनको भी सूखी खांसी या सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम है तो। आप इस दवा का यूज़ ज़रूर करिए, आप इसके रिजल्ट खुद देख सकेंगे। आपकी सर्दी जुकाम खांसी की प्रॉब्लम तुरंत ही ठीक हो जाएगी। आज के लिए सिर्फ इतना। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।